औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। SSER इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में खुशामदीद जी। आज जी हमारे पास रिचार्जेबल स्प्रेयर मशीन का चार्जर है जी, जो कि बैटरी पर चलती है मशीन 12 वोल्ट। तो इसका जो चार्जर है हमारे पास आया है जी रिपेयरिंग के लिए। तो इसको चेक करते हैं जी किस में क्या फ़ॉल्ट है और इसको कैसे रिपेयर करते हैं। तो अब इसको 220 वोल्ट में प्लग इन करते हैं जी। ये हमारी लीडें हैं जी 220 वोल्ट के लिए। तो इनको अब इसके साथ अटैच करते हैं। तो देखते हैं जी ये क्या कर रहा है। ये हमने अटैच किया जी, इसकी जो LED है वो ग्लो नहीं कर रही, ये चल नहीं रहा। तो इसको अभी खोलते हैं, खोल के फिर इसको देखते हैं जी। इसको जल्दी से खोल लेते हैं जी। देखें जी, डबल पावर इनपुट AC 220 वोल्ट, आउटपुट 12 वोल्ट DC, आउटपुट करंट 2 एम्पीयर। ये हमारा सर्किट का कार्ड है जी, इसको देखते हैं अभी इसका क्या हुआ है। ये देखिए, ये नीचे से धुएं निकले हुए हैं जी, जल चुका है। तो अभी इसको रिपेयर करते हैं जी, फिर आपको दिखाते हैं। पहले जिसको मल्टीमीटर से चेक करते हैं क्या है, हमारे कौन कौन से कंपोनेंट्स से वो जल चुके हैं जी, और कौन कौन से कंपोनेंट्स हमारे जो बच गए हैं। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं जी। सबसे पहले जी हम यहाँ से शुरू करते हैं जी। तो इसको पहले साफ़ करें जी किसी ब्रश के साथ। अपने मीटर को हमने कंटिन्यूटी पे किया हुआ है जी। अब इसको चेक करते हैं। सबसे पहले तो जो हमारा यहाँ पर जो फ्यूज़ वायर लगी थी वो जली है जिसकी। इसके बाद हमारे कैपेसिटर पे आते हैं। हमारी जो ब्रिज लगी हुई है ये भी शॉर्ट हो गई है जी। ये ब्रिज तो ये हमारा f.t लगा हुआ है जी, इसको चेक करते हैं जी। ये भी जल गया जी, f.t भी हमारा जला हुआ है। तो ये ट्रांजिस्टर लगा हुआ है जी C945, इसको चेक करते हैं। ये भी जल ही गया होगा। ये देखें जी, ये भी जला हुआ है। तो अब इनको हम रिप्लेस करेंगे, फिर देखते हैं। तो अब जो जले हुए कंपोनेंट्स हैं वो रिमूव करते हैं अपने सोल्डर आयरन के साथ। सबसे पहले तो हम अपना f.t निकालते हैं जी। देखें जी f.t इसके बाद ये ट्रांसफर लगा हुआ है जी C945, इसको बाहर निकालते हैं। जैसे हमारा ट्रांसफर C945 ये भी हमने बाहर निकाल दिया जी। इसके बाद जो हमारी लगी हुई है जी ब्रिज डायोड, ये भी जला हुआ है, इसको बाहर निकालते हैं जी। अपने ब्रिज डायोड को बाहर निकालते हैं।
जी अपने ब्रिज ड्राइवर को भी हमने रिमूव कर लिया जी। तो आप इनको दोबारा चेक करते हैं जी सर्किट से बाहर निकाल के। तो ये है ये हमारा f.a.t। तो इसका जो नंबर है वो है जी 13,007। तो ये हमारा f.a.t है जी। ये है जी हमारा C945 ट्रांसटर। आपको शायद नंबर इसका नजर आ नहीं आ, ये 945 है जी। तो इनको दोबारा चेक करते हैं जी सर्किट से बाहर निकाल के। हमने देखते हैं इसका। ये हमारा मल्टीमीटर, ये देखें जी हमारा f.t शॉर्ट है। ये रहा C945। इसको चेक करते हैं दोबारा। ये हमें ठीक लग रहा है जी। C945 हमें ठीक लग रहा है। ये हमारा ठीक है जी। ये ब्रिज ड्राइवर, इसको चेक करते हैं। ब्रिज ड्राइवर हमारा शॉर्ट है, ये भी चेक करना पड़ेगा। तो अब अपने कंपोनेंट्स को अब हम नए लगाते हैं। तो अब ये हम अपने कंपोनेंट लगाते हैं। ये रही जी हमारी ब्रिज ड्राइवर, ये लगाते हैं ये हम। हैं हम इसको सोल्डर करते हैं जी। इसको सोल्डर कर लिया जी हमने। तो ये रहा हमारा C945, ये ठीक था जी, ये नहीं जला हुआ था। तो हाँ हमने ट्रांसफर लगा दिया जी। अब इसको सोल्डर करते हैं। इसके बाद ये हम f.t लगाते हैं अपना। इसको सोल्डर करते हैं जी। अपने तमाम कंपोनेंट्स हमने लगा लिए हैं जी। ये आपको दिखाते हैं जी। ये देखें जी, ये हमारी ब्रिज लगाई हुई है जी, जो जल गई थी। ये हमने f.t नया लगाया है। और ये ट्रांसटर। तो अब इसको चेक करते हैं अपने चार्जर को, आया आगे ये ठीक हुआ है कि नहीं। जैसे मुझे कोई और फॉल्ट है तो
इसको प्लग इन करते हैं जी 220 वोल्ट में। लगा कर देखते हैं जी इसका प्लग हम लगा रहे हैं जी। हमने प्लग लगा दिया जी और ये देखिए जी हमारा चार्जर चल पड़ा है जी। चार्जर हमारा चल गया जी। इसके वोल्टेज चेक करते हैं कि हमारे चार्जर के वोल्टेज बिल्कुल ठीक है। तो ये मीटर हमने जो 20 वोल्ट पे सेलेक्ट किया हुआ है, DC 20 वोल्ट पे सेलेक्ट किया हुआ है, तो आपको दिखाते हैं जी इसके चार्जर का वोल्टेज ठीक है। तो ये देखें जी हमारे वोल्टेज चार्जर के 14.16 वोल्ट जा रहे हैं। हमारा चार्जर के वोल्टेज बिल्कुल ठीक है जी। तो अब हम अपने इस चार्जर पर लोड लगा के देखते हैं क्या हमारा चार्जर लोड उठा रहा है कि नहीं। तो हम अपने इस चार्जर पे बल्ब ऑन करके देखते हैं जी। ये हमारे पास 3 बल्ब हैं, इनको ऑन करके देखते हैं जी। तो ये देखें जी बल्ब ऑन हो गया जी तीनों ही, और रेड LED भी ग्लो कर रही चार्जर की, यानी हमारा चार्जर बिल्कुल ठीक वर्क कर रहा है। ये देखें तो हमारा चार्जर बिल्कुल ओके आ गया जी। तो जी बिल्कुल ठीक है। तो अब हम इसको फिट कर देते हैं। और चार्जर को हमने फिट कर दिया। जब इसको चेक करते हैं चला के, ठीक हो गया, चार्जर हमारा ऑन हो गया जी बिल्कुल ओके है। तो मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और कमेंट करें, और अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।